ऐसी टीचिंग फैकल्टी के लिए है, वो अक्सर पूछते हैं कि वेब ऑफ साइंस के अंदर कौन सा वो जर्नल है जो क्विकली पब्लिश करे और फ्री पब्लिश करे। तो आज मैं आपके साथ एक जर्नल शेयर करने वाला हूँ, उसका नाम है साइकोलॉजिकल टॉपिक्स। ये बाज़ औक़ात 4 टाइम्स एक साल में पब्लिश करते हैं, बाज़ औक़ात 3 टाइम्स पब्लिश करते हैं, बाज़ औक़ात 2 टाइम्स पब्लिश करते हैं। इस जर्नल की खूबसूरती ये है कि विदिन 40 डेज़ आपको एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन देती है। देखा गया है कि अगर आपका टाइटल, आपकी चीज़ें एपीए स्टाइल के मुताबिक हों तो वो आपको कभी रिजेक्ट नहीं करेंगे, बल्कि आपको माइनर या मेजर रिवीजन्स पे लेके जाएंगे। तो इस वीडियो के नीचे मैं लिंक में उस जर्नल की कंप्लीट डिटेल्स दे रहा हूँ। तो ये वेब ऑफ साइंस का जर्नल है, फ्री है और क्विक पब्लिश करता है। ठीक है, एक्स कैटेगरी जर्नल है HEC के मुताबिक। बहुत ही ऑथेंटिक, बहुत ही रियल, बहुत ही एक मेरा खुद उसके साथ एक्सपीरियंस है और मैं काफ़ी दफ़ा इसमें भेजता हूँ पेपर्स। थैंक यू सो मच।